वेलकम एवरीवन टू आवर चैनल आइडियाज़ फैक्ट्री। आज की हमारी वीडियो में हम आपको दिखाएंगे बहुत ही यूनिक स्टाइल के और बहुत ही सिंपल वेल्डिंग प्रोजेक्ट्स, जिसके ज़रिए आप अपने घर की बहुत सारी चीज़ें खुद ही घर पर तैयार कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि कितने स्टाइलिश और सिंपल वे में ये सिर्फ आयरन रॉड के साथ तैयार किया गया फर्नीचर है और बहुत ही मॉडर्न स्टाइल में ये तैयार किया गया तमाम का तमाम फर्नीचर है। ये तमाम स्टाइलिश फर्नीचर जो आप देख रहे हैं सिंपल एक आयरन रॉड से तैयार किया गया है। तो सिर्फ वेल्डिंग आप अगर जानते हैं तो उसके ज़रिए आप इतना खूबसूरत फर्नीचर बहुत इजीली तैयार कर सकते हैं। और इसी तरह आप देख सकते हैं ये भी सरिया जिसे बोलते हैं उसके ज़रिए तैयार किया गया बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही स्टाइलिश सा फर्नीचर है। इसी तरह आयरन चेन्स के साथ भी आप बहुत ही खूबसूरत सी चीज़ें तैयार कर सकते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं चेयर्स हैं, कॉफ़ी टेबल्स हैं और बेंच हैं और बहुत सारी दीगर अशिया भी आपको मज़ीद आगे वीडियो में नज़र आएंगी, जिसमें आप देख सकते हैं कि कुछ डेकोरेटिव आइटम्स भी होंगे, टेबल लैंप होंगे, वॉल लैंप होंगे। तो बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही ज़बरदस्त सा ये एक आइडिया हमें लगा जो आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। और वी होप कि आपको ये आइडिया ज़रूर पसंद आएगा और आप सिंपल से सरिया के साथ या आयरन रॉड के साथ बहुत ही खूबसूरत सा कोई भी अपने इस्तेमाल की चीज़ जो है वो ईजीली तैयार कर सकते हैं, करवा सकते हैं। क्योंकि सम टाइम महंगा फर्नीचर ख़रीदना हर एक के बस की बात नहीं होती, तो आप इजीली अब ये फर्नीचर या फर्नीचर आर्टिकल्स और अपने घर के इस्तेमाल की और दीगर अशिया भी घर पे तैयार कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये है लाइक बर्नर बने हुए हैं, इनके नीचे आप लकड़ी जलाकर इन्हें चूल्हे के तौर पर इस्तेमाल करें। इसी तरह ये टेबल लैंप है और ये कुछ कॉफ़ी टेबल आपको नज़र आ रही हैं। बहुत ही खूबसूरत स्टाइलिश तमाम की तमाम चीज़ें हैं और वही होप कि आपको हमारी आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो कैसी लगी है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मज़ीद इस तरह की वीडियोस अपडेट्स आपको मिलती रहें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।